कैबिन नहीं सीधा किया, कैबिन टच ਹੁੰਦਾ जैकेट इसका बाइक है आमिर भी पता होगा दस्या होगा सब सीरियल नंबर से उसको सजाना है। तो ये दोस्तों कैट की बुकलाइन है, इसके रूम के नीचे वाले जैक खोले हुए हैं, उसमें जैक लगा रहे हैं, सील वगैरह डाली है नहीं।